तो आप यह फिल्म जरूर देखिए और बंकर से लेकर सायरन के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानने के लिए हमारा वीडियो भी देख लीजिए। भारत में कहा जा रहा है कि 1971 के बाद पहली बार मॉक ड्रिल इस स्तर पर हो रही है, लेकिन अगस्त 2024 में अजमेर में विषाणु युद्ध का अभ्यास किया गया था कि विषाणु हमले की स्थिति में नेशनल ज्वाइंट आउटब्रेक रिस्पांस टीम की तैयारी कैसी है। लेकिन एक जिले की बात थी, इस बार 244 जिले की बात हो रही है। उसका नाम रखा गया था विषाणु युद्ध अभ्यास। इस तरह का भारत में यह पहला अभ्यास किया गया, ऐसा खबरों में बताया गया है। इसके पहले भी सितंबर 2023 में सेना ने दिल्ली में एंटी सैबोटाज मॉक ड्रिल की तैयारी की थी। इसके तहत G20 के दौरान किसी आपात हमले की स्थिति से मुकाबला करने का अभ्यास किया गया। यह फोटो बांदीपुरा का है, जनवरी 2023 का,